हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी अपनी ज्योति ठाकुर एक बार फिर से हाजिर हूँ आप लोग के सामने। फ्रेंड्स, आप लोग सोच रहे होंगे ना कि आज मेरे बाल बंधे क्यों हैं जो हमेशा खुले रहते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी मैं गार्डन में घूमने आई थी एंड एकदम से आंधी आ गई और बाल उड़ने लगे, गंदे होने लगे। तो मैंने सोचा कि मैं इसको बांध लूँ, लेकिन इसी के साथ फिर मेरे माइंड में आइडिया आया कि क्यों ना मैं ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँ कि किस तरीके से बाल को बांधा जा सकता है, किस तरीके से हेयर स्टाइल बनाया जा सकता है। तो फिर आज का वीडियो मैंने सिर्फ इस तूफान की वजह से सोच लिया और मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर करूं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से हेयर स्टाइल बनाया जा सकता है। इसके लिए आपको अपने बालों को 2 पार्ट्स में डिवाइड करना है। देन आपको इस पार्ट का एंड देन इसको 2 पार्ट्स में डिवाइड कीजिए एंड इसको टर्न। देन इस वाले पार्ट के साथ और बालों को लेकर डिवाइड। यहाँ पे हम लगाएंगे एक रबर, टर्न करके, ट्विस्ट करके एंड सेम थिंग हम करेंगे। यहाँ से 2 पार्ट्स में इसे डिवाइड करेंगे एंड अब इस वाले हिस्से को हम खोल लेंगे। अब हमारे पास ये 2 पार्ट्स हैं, एक ये बैक वाला एंड ये फ्रंट वाला। इसे आपको करना है क्रॉस एंड देन अब इस वाले पार्ट के साथ यहाँ के बालों को आपको करना है टर्न। अगेन सेम प्रोसेस, इसे टर्न करके इसे आप इस तरीके से टर्न करें और इन बालों को अंदर ले जाके इसमें आपको जूड़ा पिन लगाना है। सो दिस इज माय फाइनल लुक। तो फ्रेंड्स, देखा आपने मेरे हेयर स्टाइल जो कि बहुत इजी है, बहुत अट्रैक्टिव है, बहुत अच्छे हैं। तो इसे आप ट्राई कीजिए और फोटो क्लिक करके मुझे भेजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, जो कि मुझे पता है आपको अच्छा लगा होगा क्योंकि आप मुझसे बहुत प्यार करते हैं, और मतलब अच्छा नहीं भी लगा होगा तो भी आप लोगों को अच्छा लगा होगा, आई नो। तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, आप सभी मेरे दोस्त हो, मैं आपकी दोस्त हूँ। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे साथ बातें कीजिए, अपने जो आइडियाज़ हैं वो मुझ तक पहुँचाइए। मैं आपकी अपनी ही हूँ, मैं आपकी अपनी ज्योति ठाकुर हूँ। नीचे जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए, तभी आपको पता लगेगा कि नेक्स्ट वीडियो मेरा मेकअप का है, हेयर स्टाइल का है या फिर फेस पैक का है, फेशियल का है। वो जब तक आप प्रेस नहीं करोगे आपको नहीं पता लगेगा। तो उसे अभी के अभी प्रेस कीजिए। तो फिर मिलेंगे फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।